जब भी तुम्हें हिचकी आती है तो तुम सोचते हो कि तुम्हें तुम्हारी वो याद कर रही है, पर ना मुन्ना ना, तुमने ऐसे कर्म कहाँ किए कि तुम्हें कोई याद करे। तो देखो, हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम की मसल होती है, और ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता है जब हम सांस लेते हैं, ताकि लंग्स को अपने अंदर हवा भरने के लिए जगह मिल सके। पर होता क्या है, जब हम जल्दी जल्दी खाना ठूस लेते हैं या इतना खाना ठूस लेते हैं कि पेट में जगह ही नहीं बचती, तब हमारा पेट फूल जाता है, और इसके फूलने की वजह से डायफ्राम को जगह नहीं मिल पाती ऊपर नीचे होने की, और डायफ्राम अजीब तरीके से काम करने लगता है, जिससे लंग्स भी अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाते, और इसकी वजह से गले में मौजूद एक मसल जो सांस लेते और छोड़ते वक्त खुलती और बंद होती है, उसके भी दौरे पड़ने लगते हैं, और इसी की वजह से हमें हिचकी आती है। तो भाई कुत्ता पाल लो, बिल्ली पाल लो, पर ये गलतफहमी मत पालो।